ह्रीं कालिकाय हुं फट् जयन्ती मङ्गलाकाली भद्रकाली कपालिनी जयन्ती मङ्गलाकाली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते घोर स्वरूपा काली भवानी भद्रकाली चंद्रमुंड संहारी रक्त बीज कौमारी तू स्वाहा शक्तिशाली देश मुक्त बलशाली। दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक ठाक होंगे। राज बायोस्कोप विचित्रा में मैं आप सबको फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, भगवान की अस्तित्व को लेके कुछ लोग शक की निगाहों से देखते हैं, कुछ तो भगवान को बिल्कुल ही नकार ही देते हैं। लेकिन कुछ बातें ऐसे अनोखे होते हैं जिसमें परमेश्वर इस जगत में है, इस बात को बल मिलते हैं। तो दोस्तों, इस एपिसोड में हम आज जानेंगे भारत में ऐसा कौन सा मंदिर है जिसमें मूर्तियां बोलते हैं और रात में बातें करने की आवाज़ आते हैं। ऐसे तो दोस्तों इस किस्म का बहुत सारे चैनल हैं, लेकिन आपके सामने एक छोटा सा चीज़ को एक दमदार आकार में पेश करने की मेरा ये छोटा सा अनोखा सा कोशिश आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और मेरा हौसला बढ़ाने के लिए एक लाइक तो ज़रूर कर दीजिएगा। और अभी तक अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आगे ऐसे ही जानकारी पाने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आइए हम चलते हैं राज राजेश्वर त्रिपुर सुंदरी मंदिर बक्सर, जहां मूर्तियां आपस में बातें करते हैं। राज राजेश्वरी त्रिपुर सुंदरी मंदिर बिहार के बक्सर में स्थित है। इस पुरातन मंदिर की सबसे अजीब गरीब बात यह है कि यहाँ मूर्तियाँ आपस में बातें करती हैं। सुनने में भले ही यह विश्वास करने की लायक नहीं है, लेकिन बात सच है। करीब 400 साल पुराने इस मंदिर का निर्माण प्रसिद्ध तांत्रिक भवानी मिश्र ने किया था। आज भी मंदिर के पुजारी उन्हीं के परिवार के सदस्य ही है। तंत्र साधना के लिए यह मंदिर बहुत मशहूर है और यहाँ साधकों की हर मनोकामना पूरी होती है। उस वजह से तांत्रिकों की उस मंदिर के प्रति गहरी आस्था है। राज राजेश्वरी त्रिपुर सुंदरी मंदिर के बारे में सबसे चमत्कारिक बात यह है कि यहाँ की मूर्तियाँ आपस में बातें करती हैं। स्थानीय निवासियों का ऐसा कहना है कि मध्य रात्रि में जब चारों ओर सन्नाटा पसर जाता है, तब यहाँ किसी की बोलने और फुसफुसाने की आवाज़ सुनाई देती है। यहाँ से उस वक्त गुजरने वाले लोगों इस आवाज़ को सुन सकते हैं। इस रहस्य को सुलझाने के लिए यहाँ रिसर्च के लिए वैज्ञानिकों की एक टीम भी गई। वैज्ञानिकों ने देखा कि अंदर किसी आदमी के न होने के बावजूद भी यहाँ कुछ शब्द गूंजते रहते हैं। इस आवाज़ को सभी ने महसूस किया और सुनकर सभी भौचक्के के रह गए। लेकिन हैरान कर देने वाली बात यह थी कि काफ़ी प्रयासों के बावजूद भी उन्हें वहाँ कुछ नहीं मिला। तो दोस्तों, आज हमने जाने राज राजेश्वरी त्रिपुर सुंदरी मंदिर के बारे में, जहाँ मूर्तियाँ आपस में बातें करते हैं। तो ऐसे ही सनसनी जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आज के लिए बस इतना ही।
मैं आर के सड़ंगी आपसे इजाज़त लेता हूँ। फिर अगले एपिसोड में एक वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक को लेके आपके सामने हाजिर होऊंगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।